के जख्म भर गए होते, जिंदगी आप सबकी नवाजिश है, वरना ये महिंद्रा कंपनी कब की मर गई होती। तो जोरदार तालियों से आप हमारे जुम्मन साहब का स्वागत करें, अभिनंदन करें, हमें हृदय से हम बधाई देना चाहेंगे। और सर, मैं नेबुला कंपनी से हम लोग हैं और हम अपने जो इवेंट्स के लोग हैं जिनकी मेहनत आज कई महीने से ये शो चल रहा है, तो मैं उनको भी स्टेज पर बुलाना चाहूंगा, इंट्रोडक्शन करना चाहूंगा। बॉबी साहब जरा स्टेज पर आए, ये हमारे इवेंट डायरेक्टर हैं बॉबी साहब, और हमारे इवेंट मैनेजर आ जाइए सर, आप भी आइए। संजीत साहब, इनसे भी इंट्रोड्यूस कराना चाहूंगा।